आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं एक और चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ। तो आजकल बहुत चैलेंजिंग वीडियोस बन रही हैं, तो मज़ा आ रहा है इसी में। शौर्य को भी बहुत मज़ा आ रहा है कि तब मम्मा यही वीडियोस बनाओ, चैलेंजिंग वीडियो। मैंने कहा बेटा व्लॉगिंग भी करने दो, थोड़ी सी व्लॉगिंग वगैरह भी करने दे रहा आजकल। कह रहा मम्मा प्लीज़ यही चैलेंजिंग वीडियो बनाओ। तो आई होप आप लोगों को भी अच्छी लग रही हो। और तो आज मैं कौन सी चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ, तो आप देखना चाहेंगे उसको। तो हम लेके आए हैं डकार चैलेंज। तो किस चीज़ का डकार चैलेंज है? लिम्का की डकार चैलेंज। तो आज हम पियेंगे लिम्का। वो लिम्का से देखते हैं आज कैसे डकार आते हैं ना शौर्य। तो आज हम देखते हैं लिम्का से कैसे हमें डकार आते हैं दोनों को। आज हम पहली बार ऐसे चैलेंजिंग वीडियो बना रहे हैं। ज़्यादा आपको बोर ना करो, सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं अब ये लिम्का है इन ग्लासों में डाल लेती हूँ। जैसी आवाज आती है मुझे बहुत पसंद है। इसमें डाल देते हैं। बोतल छोटी हो गई है और लिम्का हो गई है, ग्लास हो गए हैं बड़े। तो पहले इतना देखें। ओके। ये लिया आपका, ठीक है। ये मेरा बेटा अभी रुक जाओ। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं शौर्य। देखते किसको पहले आती है, ठीक है। और हमें भी रिस्क ले रहे हैं, कोरोना का समय, ठंडी चीज़ें नहीं खानी पीनी है, लेकिन हम चैलेंजिंग वीडियोस बनाने के लिए तो करना पड़ रहा है। लगता नहीं आएगी डकार। मुझे लगता है हमारी लिम्का खत्म हो जाएगी लेकिन डकार नहीं आएगी। शौर्य की फिनिश हो गई लिम्का, लगता है कि और पिएगा। तो चलिए शौर्य को और देती हूँ थोड़ी सी। बस ये लास्ट आपको अपनी मिलेगी, ठीक है। लिम्का अच्छी नहीं लगती है, बच्चों को भी नहीं अच्छी लगती है, लेकिन ये पी रहा है। वैसे पार्टी वगैरह उसमें नहीं पीता है लिम्का। एक ऑरेंज वाली पीनी है, फैंटा वगैरह मुझे तो नहीं अच्छी लगती लिम्का। मुझे सिर्फ माजा वगैरह ही अच्छी लगती है। डकार ही नहीं आ रही है। मैं भी और ले रही हूँ, मैंने और डाल दी थी। लगता कोई डकार नहीं आएगी। आ गई। फर्स्ट डकार आ गई है शौर्य। आपको नहीं आ रही? शौर्य के दूसरी लिम्का खत्म हो गई, उसे डकार नहीं आ रही है। पेट भर गया। आ रही शौर्य? शौर्य को छोटी छोटी डकारें आ रही है। क्योंकि छोटा हो ना। छोटा है तो छोटी डकारें आ रही होंगी ना। मेरा पेट भर गया। नहीं आई बेटे देखो ना, शौर्य को डकार नहीं आ रही।
शौर्य को नहीं आ रही है डकार ना शौर्य। सॉरी, डकार चैलेंज है तो डकार मारनी पड़ेगी। शौर्य ने फिनिश कर दिया है, इसको डकार वगैरह कुछ नहीं आ रही है। मुझे 2 आ गई है तो बस इतनी बहुत है। आगे शौर्य को डकार। मेरी आँख में दर्द हो गया था हाँ, वो होता है ना बेटा ऐसे। ना मेरी चैलेंज डकार आ गई है। मम्मा तो के 2 बार आई 2 बार आ गई है। और मेरी 1 बार। तो बस अब हम यहीं पे वीडियो का एंड करते हैं। अभी हमारी इतनी रिम का बच्ची है लेकिन हमें डकार आ रही है तो हम नहीं पी रहे हैं। तो चलिए, और हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक लाइक करिए। कीजिए, और नए इस नए चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए, नेक्स्ट ऑर्डर को डकार आ रही। मेरी 3 बार आई है, मम्मा की 2 बार। तो शौर्य जीत गया, ठीक है, शौर्य जीत गया, ठीक है। ये तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय बाय। बाय।